बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अब्दुल वहाब और वेलकम करता हूं आपको अपने यूट्यूब के चैनल पे। जी, आज के इस व्लॉग में एक्चुअली ये व्लॉग नहीं है, बस ये यूं समझिए कि मैंने एक चैलेंज लिया है अपने साथ कि मैं जो है इस वीडियो को कैसे एडिट करता हूं। अगर अच्छी वीडियो एडिट होगी तो मैं इसको अपलोड करूँगा, नहीं तो मैं इसको जो है अपलोड नहीं करूँगा। सीन कुछ ऐसा बना कि एक शादी पे जाना था 3 से 4 रोज़ पहले। तो जो मेरा माइंड सेटअप था कि मैं गिम्बल और माइक वगैरह जो है साथ लेके जाऊंगा, लेकिन मैं वो नहीं लेके जा सका। उसकी वजह ये थी कि मैं जो है सुबह बहुत ज़्यादा मेरी वजह से देर हो रही थी। मेरे साथ दादा बू थे और फैमिली के कुछ मेंबर्स थे, तो गाड़ी जो थी वो नीचे आके हमारे घर के बाहर खड़ी हो गई थी और मैंने जो है अभी बाल भी कटवाने थे और कुछ बहुत ज़्यादा तैयारियाँ थी जो करने वाली थी। तैयारी पकड़ी, रावलपिंडी चले गए। तो ये जो है मैं आपको मैरिज हॉल के कोई सीन दिखाता हूँ, उसके बाद आपको जो है मिलता हूँ। Guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. ये भी मैं मैरिज हॉल की जो है टॉप पे खड़ा हुआ हूँ। टॉप से वो सामने जो है ये वाली जो रोड है सर्विस रोड है, तो ये सर्विस रोड के बिल्कुल साथ ही है। और भी जो है प्यारा शादी हॉल है, और जो मेहमान है वो आगे हैं, ऐसे ऐसे जो है सब आ रहे हैं। बारात जो है वो भी नहीं है, अब इसको जो है थोड़ा सा इंतज़ार हमें करवाएंगे। बारात करवाएंगे, बैटरी भी थोड़ी सी लो है तो खाना वगैरह खा लिया है, अभी जो है बस शाम भी होने वाली है। तो मेरे पास माइक भी नहीं है, गिम्बल भी नहीं है, तो बस ऐसे ही जो है मोबाइल से आई व्लॉगिंग कर रहा हूँ। एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि कैसी व्लॉगिंग होती है। खैर अभी जो है वापस निकलेंगे चौसा शाह की तरफ, बस शाम भी होने वाली है। ये आप सीन देखें, तो घर पहुँचेंगे, रास्ते में सीन कुछ आपको दिखाता हूँ, कहीं रुके तो, नहीं तो घर जाके तो फिर वीडियो का एंड्रो कर देंगे। होंगे वीडियो को। तो उधर से जो है फिर हम शाम को वापस निकले, बहुत ज़्यादा देर हो गई थी हमें।
तो उससे अगले दिन जो है मैंने सोचा कि इस वीडियो को देखूंगा, एडिट करूंगा, लेकिन मैं नहीं कर सका। उसकी वजह ये थी कि यहाँ पे जो है 2 दिन से लगातार बारिश हो रही थी, और बारिश की जो है मैं आपको कुछ सीन दिखाता हूँ, उसके बाद फिर जो है आपसे मिलते हैं। कुछ ही था। सो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बस इसी के साथ ही अब्दुल वहाब को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। बहुत सारा प्यार। अल्लाह।